गाइस वेलकम टू माय वीडियो। आप देख सकते हैं कि आज एक छोटी सी चिड़िया हमारे घर पे गिर पड़ी जख्मी हालत पर, और मैंने उस चिड़िया को उठाया और उसकी हेल्प करने की पूरी कोशिश की। आप देख सकते हैं इस वीडियो में कि मैंने उस चिड़िया को मरहम पट्टी करने की पूरी कोशिश कर रही हूँ, लेकिन जो चिड़िया है वो मेरे साथ अभी कंफर्टेबल फील नहीं कर रही, जिसकी वजह से वो चिड़िया जो है वो मेरे हाथ से बार बार जो है वो फिसल रही थी। लेकिन मैंने उसकी पूरी कोशिश की है टेक केयर करने की, ताकि वो जल्द से जल्द ठीक हो सके। और मेरी बहुत सारी कोशिश के दौरान मैंने उस चिड़िया का जो है वो अच्छे से ध्यान रखा और उसको मरहम पट्टी की और उसको ठीक करने की कोशिश की। आप देख सकते हैं इस वीडियो में कि मेरे साथ मेरे अंकल भी हैं जो पूरी कोशिश कर रहे हैं उसको ठीक करने में, ताकि जल्द से जल्द जो चिड़िया है वो अपने घर वापस जा सके। और देख सकते हैं मैंने सलाइन वाटर लिया है, उसकी बॉडी पर साफ़ कर रही हूँ, ताकि उसके जो बॉडी पर जो ब्लड लगा था उसका, तो वो अच्छे से साफ़ हो सके और वो डिसइंफेक्टेड हो सके। आप ये भी चेक कर सकते हैं कि मैंने सीज़र लेके उसके जो पैर के पंजे होते हैं वहाँ पर मैंने बहुत सारे थ्रेड्स जो थे वो चिपके पड़े थे, मैंने उसको बहुत ही ध्यान से उसको निकाला। और साथ में ही मैंने ग्लव्स भी डाले थे ताकि हाइजीन मेंटेनेंस भी रहे मेरी भी। और साथ में आप चेक कर सकते हैं इस वीडियो में कि अंकल जो है वो सलाइन वाटर लेकर उसकी पूरी बॉडी को साफ़ कर रहे हैं, और जो पंछी है वो बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स फील कर रहा है। अब आप इस वीडियो में ये चेक कर सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आप प्लीज़ सभी इस चिड़िया जैसे भी कोई भी आपको एनिमल दिखता है तो आप उसकी मदद करें, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना प्लीज़ ना भूलें। और आपको भी अगर कोई कहीं भी कोई ऐसे एनिमल जो है जख्मी हालत में मिले तो आप भी उसकी पूरी कोशिश करें ताकि आप उसको हेल्प कर सकें। और इस चिड़िया का आप देख सकते हैं इस वीडियो में बहुत ही ज़्यादा अभी उसका जो स्वास्थ्य है वो बहुत ही ज़्यादा ठीक है, और ये चिड़िया जो है अब बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल फील कर रही है, जैसे कि आप देख सकते हैं इस वीडियो में मेरे साथ। और चैनल के साथ प्लीज़ बने रहें और सब्सक्राइब करें प्लीज़। धन्यवाद आपका।